ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਸੋ ਅੱਜ ਇਹ ਸਾਡਾ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪਹਿਲਾ ਵਲੌਗ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਮੈਂ ਲਾਸਟ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਕਿ ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਡੇਲੀ ਵਲੌਗਿੰਗ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਵਲੌਗਿੰਗ, ਡੇਲੀ ਵਲੌਗਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤ ਵਲੌਗਿੰਗ ਵੀ ਇਸ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਅਪਲੋਡ ਕਰਿਆ ਕਰੂੰਗੀ। ਸੋ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਪਹਿਲਾ ਵਲੌਗ ਹੁਣ ਸ਼ੂਟ ਕਰ ਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਐਕਚੁਲੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਗੈਟਅਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋਵੋਗੇ, ਮੇਰੀ ਡਰੈੱਸ ਜੋ ਲਾਸਟ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੀ ਆ ਉਹੀ ਵਾਲੀ ਡਰੈੱਸ ਮੈਂ ਹੁਣ ਵੇਅਰ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਐਕਚੁਲੀ ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਰੈਡੀ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਗੈਟਅਪ ਬਿਲਕੁਲ ਨੋਰਮਲ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਘਰ ਹੁਣ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਵੇਂ ਹੀ ਮੈਂ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਏ। ਬਿਲਕੁਲ ਏਅਰਿੰਗਸ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੋਣਾ, ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਹੋਈ। ਲਾਸਟ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਬਿਲਕੁਲ ਸਿੰਪਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਕ ਤਾਂ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਜੋ ਫਸਟ ਵਾਲੀ ਵੀਡੀਓ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਹ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਕਰਨੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਵਾਪਿਸ ਆਪਣਾ ਚੈਨਲ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਲਿਆ ਔਰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਉਸ 'ਤੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਵੀ ਅਪਲੋਡ ਕਰੂੰਗੀ, ਔਲਸੋ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਵਲੋਗਿੰਗ ਵੀ ਸਟਾਰਟ ਕਰੂੰਗੀ। ਤੋ ਉਹ ਵੀਡੀਓ ਅਪਲੋਡ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਗੈਟਅਪ ਸਹੀ ਕਰਨਾ ਸੀ। ਸੋ ਆਈ ਥਾਟ ਕਿ ਯਾਰ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਵੇਂ ਹੈ ਤੋ ਸਿੰਪਲ ਵੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾ ਕੇ ਮੈਂ ਪੋਸਟ ਕਰ ਦੇਵਾਂ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਵਲੋਗਿੰਗ ਔਰ ਸ਼ੋਰਟ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਜੋ ਵੀ ਲੌਂਗ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਪਲਾਨ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰ ਲਵਾਂ। ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਅਪਲੋਡ ਕਰਤੀ। ਸੋ ਯਾ, ਅੱਜ ਦਾ ਇਹ ਵਲੋਗ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਵਲੋਗ ਹੈ। ਐਕਚੁਲੀ ਹੁਣ ਜੋ ਵਲੋਗਿੰਗ ਹੈ, ਲਾਈਕ ਡੇਲੀ ਵਲੋਗਿੰਗ ਹੈ, ਉਹ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਡੇਲੀ ਨੋਰਮਲ ਲਾਈਫ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਲੋਗਿੰਗ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਜੋ ਵੀ ਮੂਮੈਂਟਸ ਹੈ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨੇ ਆ, ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਨੇ ਆ। ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਹੀ ਇਹ ਵਲੋਗਿੰਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਬਚਪਨਾ ਜੋ ਹੈ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰ ਸਕਾਂ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਹਿੰਮਤ ਕਰੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਵਲੋਗਿੰਗ ਸਟਾਰਟ ਕਰਾਂ, ਬਟ ਜਾਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਕੰਮ ਆ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਬਸ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਵਲੋਗਿੰਗ ਫਿਰ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਔਖੀ ਲੱਗਦੀ ਸੀ। ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਆਪਣੀ ਡਾਟਰ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਇਸਦਾ ਜੋ ਬਚਪਨਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਵਾਰ ਵਾਰ ਤਾਂ ਆਉਣਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਵਾਰ ਬੱਚੇ ਦਾ ਬਚਪਨ ਆਉਂਦਾ। ਸੋ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਉਸ ਬਚਪਨ ਨੂੰ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਟਾਈਮ ਵਲੋਗਿੰਗ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ। ਸੋ ਲਾਸਟ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਉਸਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਵਲੋਗਿੰਗ ਇੱਕ ਨੋਰਮਲ ਨੈਚੁਰਲ ਲਾਈਫ, ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਸਪੈਂਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਲਾਈਫ ਸਾਡੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਵਲੋਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਤੋ ਪੰਜਾਬੀ ਹੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਲਈ ਮੈਨੇ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਇਜ਼ ਅ ਕੰਫਰਟੇਬਲ ਲੈਂਗੁਏਜ ਫੋਰ ਮੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਯਾਰ, ਤੋ ਪੰਜਾਬੀ ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਹੀ ਲੈਂਗੁਏਜ ਹੈ। ਤੋ ਵਲੋਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੀ ਔਰ ਬਾਕੀ ਜੋ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਕਸ ਚੱਲਦਾ ਰਹੇਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਵਲੋਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਹਿੰਦੀ ਵੀ ਮਿਕਸ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਉਸਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਫਿਰ ਮੈਂ ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਬਾਅਦ ਮੇ ਬਤਾ ਦੂੰਗੀ। ਆਈ ਮੀਨ ਅਭੀ ਹਿੰਦੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਹੀ ਗਈ, ਤੋ ਹਿੰਦੀ ਔਰ ਪੰਜਾਬੀ ਮੇਰੀ ਮਿਕਸ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਰੀਜ਼ਨ ਕਿਆ ਹੋਗਾ ਉਹ ਬਾਅਦ ਮੇ ਬਤਾਊਂਗੀ। ਤੋ ਚਲੀਏ, ਅਭੀ ਮੈਨੇ ਤਿੰਨ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਸ਼ੂਟ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਮੀਨਸ ਮੈਂ ਤਿੰਨ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੂਟ ਕਰ ਲਈਆਂ, ਦੋ ਸ਼ਾਰਟ ਵੀਡੀਓਜ਼, ਇੱਕ ਮੈਂ ਲੌਂਗ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੂਟ ਕਰ ਲਈ ਹੈ, ਜੋ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੌਂਗ ਵੀਡੀਓ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਸੇਮ ਡਰੈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੋ ਚਲੋ ਹੁਣ ਵਲੋਗ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਗੇ ਕੰਟੀਨਿਊ। ਮੋਰਨਿੰਗ ਦਾ 11:30 ਆਈ ਥਿੰਕ 12 ਵਜੇ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਔਰ ਸਾਰੇ ਉੱਪਰ ਬੈਠੇ ਧੁੱਪ ਸੇਕ ਰਹੇ ਹੈ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਅੱਛੀ ਖਾਸੀ ਧੁੱਪ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਮੇਰੀ ਡਾਟਰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਦਾਦੀ ਦੇ ਕੋਲ ਬੈਠੀ ਹੈ। ਮੈਨੇ ਆਪਣਾ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦਾ ਕੰਮ ਖਤਮ ਕਰ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਉੱਪਰ, ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਕਿਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਲੋਗ ਆਪਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ ਅੱਗੇ। ਲਓ ਜੀ, ਸਰਦੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧੁੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਮੂੰਗਫਲੀ ਖਾਣ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਹੀ ਕੁਛ ਹੋਰ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਮੂੰਗਫਲੀ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀ ਹਾਂ ਇਸ ਬਾਸਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਕੂੜਾ ਕਰਕਟ ਜੋ ਵੀ ਹੋਏਗਾ ਐਕਸਟਰਾ ਉਹ ਬਾਸਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਕੇ ਆਪਾਂ ਨੀਚੇ ਲਿਆਵਾਂਗੇ। ਇਹ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਜੀ ਸਾਡੇ ਦਾਦੀ, ਅਸੀਂ ਨੀਚੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮੈਟ ਵਿਛਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿ ਕਰੋਲਿੰਗ ਕਰਨਾ ਸਿੱਖ ਰਹੀ ਹੈ ਕਾਸ਼ ਵੀ ਹੁਣ, ਇਸ ਲਈ ਉਸਨੂੰ ਕਰੋਲਿੰਗ ਕਰਨਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਦਾਦੀ ਪੋਤੀ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਕਾਸ਼ ਵੀ, ਕਾਸ਼ ਵੀ, ਓਏ ਕਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਰੋਜ਼ ਸਾਡੀ ਭੁਗਤਣੀ ਪਈ ਹੈ। ਇਸਨੂੰ ਹੋਇਆ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੋਲਡ। ਚਸ਼ਮੇ ਤਾਂ ਪੈਰਦਾ ਵੀ, ਮੇਰਾ ਚਸ਼ਮਾ ਪਿਆ ਥੱਲੇ। ਸੇ ਹਾਈ। ਓਹ ਹੋ ਹੋ ਹੋ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਭਗਤਣੀ ਦੇ ਕਾਨਾ ਜੀ। ਕੋਲਡ ਠੀਕ ਹੈ ਹੁਣ? ਗੰਗਾ ਜਮਨਾ ਬਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਕੱਲ ਪਤਾ ਇਸਨੇ ਕਿਆ ਕੀਆ, ਇਸਨੇ ਦੋਨੋਂ ਦੋਨੋਂ ਸਾਈਡ ਨਾ ਕਾਟਨ ਕਾਟਨ ਪਾ ਲਈ। ਇੱਕ ਮੁਰਦਾ ਬੰਦਾ, ਮੁਰਦਾ ਬੰਦਾ, ਬਸ ਮੁਰਦਾ ਘੋਸ਼ਿਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਮੁਰਦੇ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘੋਸ਼ਿਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਘੋਸ਼ਿਤ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ।
नहीं मैं पंजाबी च बोल रही हूँ मम्मी, तुसी ना ब्याह तो बाद मेरी हिंदी पंजाबी बहुत बिगाड़ती बस यही रीजन है मैं पंजाबी दे विच हिंदी क्यों शुरुआत कर सकती है ना, शुरू कर सकती आई मीन बस यही रीजन है पंजाबी बोलते बोलते मैं हिंदी क्यों बोल सकती हूँ, क्योंकि पंजाबी बोल रही सी लेकिन इतने आके हिंदी पंजाबी मिक्स हो गई, हूँ मेरी हिंदी पंजाबी ही मिक्स होती रही है ना। काशी बाय कर दे, बाय काशी, बाय कर दे, बाय बाय कर दे, रुक जा, बाय बाय काशी, ओए बाय, बोला फिर तो ओए ओए, लाया पैकेज नहीं। नो बेटा दिस इज नॉट फॉर यू, नो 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 नो, सुंदरी सुंदरी नहीं, स्माइल कर दो, स्माइल स्माइल ऐसे करते हो, स्माइल स्माइल ऐसे करते हो, ऐसे करते हो स्माइल, देख ना इधर देखो, ओह टॉयज गया आपके टॉयज। काशी दादू, दादू बुलाने उधर देखो, ओ देखो दादू की कहते, दादू बोल, दादू बोल, अभी खेलने में मस्त है पापा, ये खेलने में मस्त हो गई है। क्या हो गया,
पापा बोल लो, पापा बोल दो। पापा पापा बोलो कि मैं बोल रहा हूँ। पापा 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 पासी पापा गुंडे गुंड लग गए ना। काशवी सो गई है धुप्प दे विच। छोटे बेबीज़ नू धुप्प लगवानी बहुत जरूरी है, इसलिए थोड़े टाइम लई असी काशवी नू लैके टैरिस ते आ जांदे हैं। काशवी तो वैसे सो गई है और इसको भी लेटाना बहुत ज़्यादा मुश्किल से काम है क्योंकि लेट आते ही उठने लग जाती है। मेरा पैर सो गया एक्चुअली, इसलिए मैं मैट पे लिटाना चाह रही हूँ। लेकिन और इधर देखो ये हमारी माता जी लेटे हुए हैं, लेट के फोन चल रहा है। क्या चल रहा है मम्मी? रोना है इसी पूरी तरह करते। ओ शिट, मेरे पैर पे हाथ मत। उड़ गई ना गोदी चीज सोएगी। काशवी को अब सुला दिया गया है और शायद से ये भी सो चुके हैं। इधर क्या चल रहा है? इधर से फिर देखो इधर कैंडी क्रश। कौन से लेवल पे हो मम्मी आप? तू किससे बात कर रही है? आपसे ही कर रही हूँ। कौन से लेवल पर हो? पता नहीं लेवल। देखो इधर भी यहाँ पे कितना क्या लिखा है। 88 8556। जी छोड़ छोड़ ना जी। आ काशी तो गंदे माम करन लग गया हूँ, है ना? कदे बात। सो अभी हम नीचे आ गए हैं, लंच भी मैंने बना लिया। पापा ने तो लंच कर भी लिया और मम्मी किसी काम से बाहर गए हैं। अभी मैं और सिमी करेंगे लंच। काशवी अपने फेवरेट सॉन्ग सुन रही है। जब तक हम लंच करते हैं आप एक रेसिपी देख लीजिए। मैंने बनाए थे नारियल के लड्डू और नारियल घर पे ही रखा था। नारियल की स्टोरी बताऊंगी बाद में, पर जब तक हम लंच करते हैं तब तक आप देखिए हमने नारियल के लड्डू कैसे बनाए। सो इंस्टेंट हमें मींस कि मेरे दिमाग में आया कि नारियल रखा है यार, इसको यूज़ कर लेना चाहिए नहीं तो वेस्ट हो जाएगा। तो कैसे बनाए उसमें सिमी ने मेरी हेल्प करी, तो आप ये देखिए आगे क्लिप। फिर मिलते हैं आफ्टर लंच। सो नारियल दे लड्डू बनाने दे लई सब तो पहला मैं नारियल जो सुक्के नारियल दा गोला हुंदा है वो साडे कोल पहला ही पिया सी, तो मैं 2.5 तो आई थिंक 3 नारियल मैं यूज़ किते सी। ते ए मैं नारियल तुहानू दिखा रही हां कि इस तरह दे नारियल मैं यूज़ किते सी। और इन्हां नू कद्दूकस करके क्रश कर लिया, छोटे छोटे पीसिस दे विच कन्वर्ट हो गया। सो मेरी प्लेट पूरी फुल हो चुकी है। 2.5-3 नारियल मैं यूज़ किते सी और इस तो बाद मैं इन्हां नू मिक्सचर ग्राइंडर दी हेल्प दे नाल मैं इसका फाइन पाउडर रेडी कर लिया। बट फाइन पाउडर इसका प्रॉपरली रेडी नहीं हुंदा, थोड़ा जा इसका दरदरा टेक्सचर रह ही जांदा है। सो ये तुसी देख सकते हो किस तरह का टेक्सचर इसका रेडी होया मिक्सचर ग्राइंडर दी हेल्प दे नाल। ते मैं इसनू प्लेट दे विच कढ़ लिया सी और उस तो बाद आपां अग्गे दा प्रोसैस शुरू करदे हैं इसका। लो जी प्लेट साडी रेडी हो चुकी है, हुण असी शुरुआत करते हैं लड्डूआं नू बनाउण दी तैयारी करते हैं। और पाउडर तो बाद मैं एक पैन लिया।
पैन दे विच मैं पाया थोड़ा जिहा देसी घी, ते इस देसी घी दे विच मैं जो क्रश किया हुआ नारियल है जिसनों पाउडर की फॉर्म दे विच असी कन्वर्ट किया उसनों मैं थोड़ा जिहा हल्का हल्का रोस्ट करूँगी। सो मैं पैन दे विच पाया पूरा नारियल और बिल्कुल स्लो फ्लेम ते इसनों बिल्कुल मीडियम फ्लेम ते इसनों मैं रोस्ट किया ताकि इसका जो कलर है हल्का ब्राउन हो सके। और जदों इसका कलर हल्का ब्राउन होंदा इसनों रोस्ट किया जाता तो उस तो बाद इस दे विच बहुत ही अच्छी फ्रैगरेंस भी आनी शुरू हो जाती है। उस तो बाद तुसी देख सकते हो हल्का ब्राउन होने तो बाद मैं इस दे विच थोड़ी जी हाफ कटोरी मैं मलाई दी मिक्स की जो ताजी दुध की मलाई सी घर दी वो मैं इस दे विच मिक्स की और अच्छे से इसको मैंने गैस अभी गैस की फ्लेम बिल्कुल बंद कर दी है और मैंने अच्छे से इसको मिक्स किया ताकि मलाई जो है पूरे पाउडर में अच्छे से मिक्स हो जाए। हुन पैन दे विचो मैं इसनों एक थाली दे विच एक प्लेट दे विच मैं इसनों कढ़ लिया ताकि मैं इसनों थोड़ा जिहा ठंडा कर सकां क्योंकि ठंडा करन तो बाद मैं इस दे विच पाउडर जो है शुगर पाउडर जो है वो मिक्स करना है। अगर मैं गरम गरम दे विच ही मिक्स कर दूंगी तो यह बहुत ज़्यादा गिला गिला हो जाएगा इसलिए मैं इसनों थोड़ा ठंडा करूंगी तो उस तो बाद मैं शुगर पाउडर इस दे विच ऐड करूंगी। लो जी नारियल का जो मिक्सचर है थोड़ा ठंडा हो गया तो हूँ आप इस दे विच ऐड करते हैं शुगर पाउडर। मैं पहला अद्धी कटोरी शुगर पाउडर लिया लेकिन बाद दे विच मैं हाफ कटोरी फिर तो ऐड करती क्योंकि ये विच नारियल थोड़ा ज़्यादा सी तो शुगर पाउडर बहुत घट लग गया नारियल के मुकाबले। सो इसलिए मैंने हाफ कटोरी फिर तो ऐड की जिसका टेस्ट बहुत ही अच्छा सी। हुण शुगर पाउडर नू नारियल दे विच प्रॉपरली मैं मिक्स करूँगी और मिक्स करन तो बाद इसनों लड्डूआं दी फॉर्म दे विच आपां जिवें पंजाबी च कहिंदे आ ना लड्डू वट लांगे तो अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो शुगर पाउडर है वो सभी में इक्वल आ जाए। सो शुगर पाउडर नू मैं चंगी तरह मिक्स कर लिया और मिक्स करन तो बाद हुण अपना प्रोसैस शुरू होएगा लड्डू वटन दा। फिर मैं नॉर्मल साइज़ दे लड्डू बनाए। तुसी अगर इसनों बर्फी दी शेप भी देना चाहते हो या फिर तुसी इस दे विच कोई फूड कलर ऐड करना चाहते हो तो वह भी तुसी कर सकते हो। बर्फी दी अगर शेप दोगे तो उहदे लई तुसी थाली दे विच थोड़ी जी लेयर मोटी रखोगे और इसनों थोड़ा जिहा ज़्यादा सुकन दे लई या फ्रिज दे विच तुसी रख सकते हो ताकि जो ये मिक्सचर है थोड़ा जिहा थिक हो जाए। उस तो बाद तुसी बर्फी दी शेप दे विच भी तुसी इसनों बना सकते हो। मैं बनाया लड्डू देखो किन्ना वधिया बहुत ही प्यारा बहुत ही अच्छा दिखन दे विच भी अच्छे लग रहे हैं। मैं गार्निश करके इसनों अच्छे से प्लेट दे विच प्रॉपरली मैंने सजा ले। गार्निश करन दे लई मैं नारियल दा थोड़ा जिहा जो बुरादा सी ना वो पहला रख लिया सी। हुण हाफ हाफ बदाम मैं एक एक लड्डू दे उत्ते लगाया ते गार्निश करन तो बाद मैं लड्डू अपने रेडी कर ले ने। तो हुण टाइम है जी रिव्यू लैन दा। रिव्यू लैन तो बाद ही असल दे विच पता चलेगा कि लड्डू टेस्ट वाइज बने किवें हैं। सो रिव्यू लैन दे लई आपां चलदे आ मेरे देवर दे कोल उन्हां तों पुछदे आ कि लड्डू किस तरह बने हैं ते टेस्ट वाइज कैसे हैं। चलो जी चलिए। लो जी आ गया हुण रिव्यू टाइम। रिव्यू करो इहनूं खा के दसो कैसा बने। ये बनाए हैं नारियल दे लड्डू तुसीं दसो खा के। ज्यादा नहीं खाना कुछ ऐसा तो डाला और पता चला कि मेरे साथ एक्सपेरिमेंट कर रहे हो। खा के ही पता चलेगा ना क्या डाला इसमें। मैं नहीं खा रहा डर लग रहा है डर लग रहा है डर लग रहा है। सिमी देखना इनको। हूं नहीं खा के बताओ कैसा बना। लून थोड़ा घट है तो हल्दी का पिछा ही नहीं भूल गया हल्दी वाला लड्डू के बीच हल्दी बाग सब बढ़िया ने स्वाद बने जी मजा आ गया हगे वाह वाह लगदे ने नारियल दे लड्डू किन्ने लड्डू खा चुके हो तुसी। ये मेरा पहला लड्डू अभी। अच्छा किन्ने खाने हैं और सारे खा लूंगा तो अच्छे होने। अच्छा बाकी उन्हें मैं कितने भेजा। मम्मा दी आवाज तुहानू आ रही होगी। मम्मा कहंदे वधिया ने मिठा बराबर पे आए। अच्छा बने अच्छा मजा आ गया। थैंक यू सो मच थैंक यू वेरी मच। हां जी मम्मी किवें बने लड्डू तुसी लड्डू खाए। अच्छे लगे बिल्कुल बढ़िया मिठा बराबर है। ओ भी मांग रही है ओ भी मांग रही है बराबर का। थैंक यू।